दोस्तों इन्फिनिक्स ने लॉन्च कर दिया अपना एक और नया स्मार्टफोन इन्फिनिक्स Zero X को एंड ये काफी ज्यादा बेहतरीन स्मार्टफोन है। आज की इसी वीडियो में हम इसी इन्फिनिक्स Zero X का PUBG टेस्ट करने जा रहे हैं। PUBG खेलेंगे इसी इन्फिनिक्स Zero X के अंदर में एंड देखते हैं कैसी परफॉर्मेंस देखने को मिलती है, कैसा गेम प्ले रहने वाला है एंड साथ ही साथ में बात करेंगे यहाँ पे कितने FPS हमें देखने को मिलते हैं एंड साथ ही साथ में फोन लैग होता है, हीट होता है या फिर क्या इशू देखने को मिलता है हमें इसी इन्फिनिक्स Zero X के अंदर। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इन्फिनिक्स Zero X के अंदर PUBG टेस्ट करते हैं। आप वीडियो पे नए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बढ़ते हैं इसी वीडियो में आगे। इन्फिनिक्स Zero X का करते हैं PUBG टेस्ट। दोस्तों यहाँ पे मैंने Infinix Zero X के अंदर में PUBG को ओपन कर लिया एंड ग्राफिक्स में दिखा दूं तो मैंने यहाँ पे स्मूथ एंड अल्ट्रा पे सेट कर दिया है PUBG मोबाइल को। एंड अब मैं एक मैच लगाता हूँ, नॉर्मल रैंगल मैच लगाता हूँ यहाँ पे एंड आप लोगों को उसके बाद में बताता हूँ लास्ट में कि कैसी परफॉर्मेंस यहाँ पे आई इसी Infinix Zero X से एंड कैसा फोन है, क्या आपको परचेज करना चाहिए डेडिकेटेड टुवर्ड्स गेमिंग या फिर नहीं। चलिए अब इंजॉय करिए आप लोग गेम प्ले को एंड मैं उसके बाद में अपना ओपिनियन शेयर करूंगा इसी फोन के रिगार्डिंग।
दोस्तों जैसे कि आप लोगों ने Infinix Zero X की परफॉर्मेंस देखी PUBG की एंड काफी ज्यादा बेहतरीन परफॉर्मेंस देखने को मिली हमको। FPS भी काफी ज्यादा आ रहे थे, फ्रेम ड्रॉप्स बिल्कुल भी देखने को नहीं मिले एंड ऑल ओवर गेम प्ले काफी ज्यादा अमेजिंग आ रहा था। बट हाँ, एक प्रॉब्लम थी, बीच में फोन काफी ज्यादा हीट हो रहा था, हीटिंग इश्यूज आ रहे थे। बट ऑल ओवर वैसी कोई प्रॉब्लम नहीं है, जस्ट हीटिंग इश्यूज आ रहे थे। बाकी फ्रेम ड्रॉप्स वगैरह, लैग वगैरह कुछ हमें देखने को नहीं मिला। गेम प्ले ऑल ओवर स्मूथ था। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, कमेंट सेक्शन में अपने सजेशंस देते रहना। कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट सेक्शन में पूछना। वीडियो अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में। टिल देन गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद।